જુનાગઢના ગિરનારના જંગલ વિસ્તારમાંથી છેલ્લા ઘણા સમયથી ચંદનના વૃક્ષોની ચોરી થતી હોવાના કિસ્સા સામે આવી ચૂક્યા છે તાજેતરમાં જ દાતારના પહાડી વિસ્તારમાંથી સાત જેટલા ચંદનના વૃક્ષોની ચોરી થઈ હોવાની ઘટના સામે આવી હતી ત્યારે તસ્કરોને ઝડપી લેવા માટે વન વિભાગ સતત બે દિવસથી પેટ્રોલિંગ કરી રહ્યો છે જેમાં ચંદન ચોરોને પકડવા જતા તેઓએ કુહાડી અને તીક્ષ્ણ હથિયારો વડે વનકર્મીઓ પર જીવલેણ હુમલો કર્યો હતો જોકે ચંદનના લાકડા સહિતનો તમામ મુદ્દામાલ વનકર્મીઓએ હસ્તગત आंगे गिरना रेंज ना नायब वन संरक्षक के विस्तृत आपी आप दो दिन पहले हमारा स्टाफ जब पेट्रोलिंग में था तो जो दातार पर्वत है उसके 300 स्टेप्स पे स्टाफ ने ऐसा पाया कि कोई संदिग्ध गतिविधि जंगल में चल रही है तो जब उन्होंने थोड़ा अंदर जाके तहकीक़त की तो आठ दस जितने लोग थे और वो चंदन कटिंग का काम कर रहे थे तो उन्होंने हमारे बाकी स्टाफ को जान किया और लगभग बीस जितना स्टाफ वहाँ गया एरिया को कॉर्डन किया ताकि जो आरोपी हैं उनको रंगे हाथों तो पकड़ा जाए तो जब हमारा स्टाफ आगे बढ़ा तो जो ये आरोपी थे उन्होंने हमारे स्टाफ पर हमला किया बुलाड़े से जिस और उसके बाद में वो वहाँ से भाग गए तो हमारी जो अभी भी जो इन्वेस्टिगेशन है वो चालू है और अभी भी एरिया को हमने कॉर्डन कर रखा है कि अगर कोई भी उनमें से अभी भी जंगल में छुपा हुआ हो तो हमें मिल सके तो ये जो पूरा ये प्रकरण हुआ उसकी हम तह तक जा सकें कुल सात जिहाड़ है सात वृक्ष की उन्होंने कटिंग की है जिसका मुद्दा माल वो ले जा नहीं सके और वो हमने उसको जब्त कर लिया है